ਕੋਰੋਨਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੰਗ ਲੜ ਰਹੇ ਦੇਸ਼ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਦੇਣ ਲਈ ਜਨਤਾ ਕਰਫਿਊ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਥਾਂ ਤੋਂ ਥਾਲੀ ਖੜਕਾਉਣ ਦੀ ਤੇ ਤਾੜੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕੋਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਥਾਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਗੂੰਜੀ ਹੋਵੇ। ਆਮ ਇਨਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਤੇ ਪਾਲੀਵੁੱਡ ਸਿਤਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ। शुरुआत करते हैं बॉलीवुड के शहनशाह तो अमिताभ बच्चन ने अपनी घर की छत ते चढ़ के अपने पूरे परिवार समेत ताड़ियां बजाइयां। संजू बाबा यानी कि संजय दत्त ने अपने घर च ही थाली वजा के इस लहर च अपने आप को शामिल किया। रणवीर सिंह ने भी अपनी पत्नी दीपिका पादुकोण नाल मिलकर अपनी घर की बालकनी च थाली का खड़काव किया। इस तो इलावा करण जौहर, अक्षय कुमार, शिल्पा शेट्टी, ऋतिक रोशन, वरुण धवन, अनुपम खेर ते होर कई बॉलीवुड सितारिਆਂ ने इस रीत नूं कीता। इस मौके ते पंजाबी गायक गुरदास मान ने भी वीडियो पोस्ट की जिथे वो अपने अंदाज विच छत ते खड़े होकर डफली वजाउंदे नजर आए। नाल ही नाल पंजाबी कलाकार जसविंदर भल्ला ने भी एक छोटी जही कहानी सुना के लोकां नूं सुनेहा दिता जिस विच कोरोना तो बचण लई नसीहत है। तुसीं भी सुनो कि जसविंदर भल्ला की नसीहत दे रहे ने। प्यारे दर्शकों, शिव खेड़ा जी की किताब अज मेरे हथ लगी जिसका नाम सी तुहाडी जित। उस किताब विच कहानी सी जो अज दे हालात ते बहुत ढुकवीं आ। एक पिंड विच अनाउंसमेंट हुंदी है कि इस पिंड विच हड़ आउण वाला सारिआं नूं बेनती कीती जांदी है कि उच्ची थां ते चले जाओ। पिंड विच एक बंदा सी जिहड़ा रब नूं बहुत मनदा सी, वो नहीं गया। वो कहंदा मैनूं मेरे रब ते विश्वास है, मैं तां इत्थे रहूंगा, मैनूं रब आपे संकट दी घड़ी चों बाहर कढ लूगा। पिंड दे सरपंच ने, नंबरदार ने, मैंबर पंचायत ने, होर किन्नियां ने, चौकीदारां ने आके सुनेहे दित्ते पर वो ना मन्निया। अखीर नूं ओही होया, हड़ आया, बंदा मर गया। मर के रब कोल गया ते रब कोल शिकायत कीती कि रब्बा मैं तेरी इन्नी भगती कीती, इन्नी पाठ पूजा कीती, तू मैनूं बचाउण क्यों नहीं आया? रब दा उत्तर सी कि भरावा मैं तां तैनूं बचाउण लई आया सी, कदे सरपंच दे रूप च, कदे नंबरदार दे रूप च, कदे चौकीदार दे रूप च, पर जद तू आप ही ठाण बैठा सी तेरी नीयत ही नहीं सी बचण दी, मैं की कर सकदा सी? सो भरावो, साडीआं सरकारां, प्रशासन ने अपनी ड्यूटी निभा दित्ती है, सानूं आगाह कर दित्ता। हुण डिपेंड करता साडी नीयत की कहंदी है। सो प्लीज घरे रहो, अपना ते अपने देश दा बचा करो। पीएम मोदी की जनता करफ्यू अपील नूं आम लोगों के इलावा बॉलीवुड ते पॉलीवुड सितारिਆਂ ਦੀ भी पूरी सपोर्ट मिली है ते सब उम्मीद करते हैं कि कोरोना वायरस का यह कहर जल्द तो जल्द खत्म होवे ते लोग एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री नाल फिर तो जुड़ सकन। तुसी वेख रहे हो ABP साझा, जोश, जज्बा, जुनून।